यह कैंपर हमारे पास में आई थी, एकदम भंगार थी, बट इसे अब रिपेयर करके और कुछ बॉडी भी मॉडिफाई करके और पीछे बॉडी में चादर लगाई है और जाली और एक बफर पीछे का और पाइप दे दिया बफर पे। बहुत अच्छा शो लग रहा है और ऊपर साइड में पाइप भी दिया हुआ है कुछ भी बांधने आने के लिए, और इसमें स्टिकर वगैरह भी रेडीमेड ऑनलाइन बुला के लगा दिए हैं। कैसी लगी वीडियो बताइएगा भाई लोग प्लीज़।